साउंड, हार्ट के अंदर दो नॉर्मल साउंड होता है, पहला होता है लब और दूसरा होता है डब। जो पहला साउंड होता है क्लोज एवी वाल्व, मिट्रल और ट्राइकप्सिड वाल्व जब क्लोज होते हैं तब आता है लब आवाज़, और दूसरा होता है डब जो क्लोज एरोटिक और पल्मोनरी वाल्व जब क्लोज होते हैं तब लब आवाज़ आता है। और तीसरा होता है एबनॉर्मल, जब LVS लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरप्लेजिया होता है तब हमें S3 साउंड सुनने को मिलता है, वरना नॉर्मल में हमें S1 और S2 ही मिलते हैं।